आईसीयू वेंटिलेटर नाम सुनते ही लोग सोचते हैं ये मशीन मरीज को जिंदा कैसे रखती है। अब सवाल यह है, क्या वेंटिलेटर खुद सांस देता है या सिर्फ मदद करता है? सीधी भाषा में समझें, वेंटिलेटर कोई जादू की मशीन नहीं है। ये फेफड़ों की जगह पूरी सांस नहीं लेता, बल्कि सांस लेने में मदद करता है। जब किसी इंसान के फेफड़े कमजोर हो जाते हैं, ऑक्सीजन सही से अंदर नहीं जा पाती या कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं निकल पाती, तब वेंटिलेटर काम में आता है। वेंटिलेटर एक पाइप के जरिए हवा और ऑक्सीजन का सही मिश्रण फेफड़ों तक पहुंचाता है। अब ध्यान दीजिए, ये मशीन सिर्फ हवा नहीं भेजती, बल्कि दबाव, प्रेशर को कंट्रोल करती है ताकि फेफड़े खुलें और ऑक्सीजन खून में जा सके। वेंटिलेटर हर सांस की गिनती करता है, कितनी तेज, कितनी गहरी और कितनी देर में सांस अंदर बाहर हो, यानी मशीन डॉक्टर के दिए गए सेटिंग्स के हिसाब से सांस को पूरी तरह नियंत्रित करती है। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। वेंटिलेटर पर रखा मरीज अक्सर पूरी तरह बेहोश नहीं होता। कई बार मशीन मरीज की अपनी सांस को महसूस करके उसी के साथ तालमेल बनाती है। इसीलिए इसे कहते हैं लाइफ सपोर्ट, ना कि लाइफ रिप्लेसमेंट। तो निष्कर्ष बिल्कुल साफ है, वेंटिलेटर जिंदगी नहीं देता, लेकिन जिंदगी को संभलने का समय जरूर देता है और कई बार किसी की जान बचा लेता है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।